मेरे मिट्ठू के बिल्कुल बराबर जो हैं इसके पंख हो चुके हैं। तो इसका जो है अब उड़ने का बहुत ही ज़्यादा खतरा रहता है। ये किसी चीज़ से डर गया तो बस ये उड़ के चला जाएगा, फिर दोबारा हमारे हाथ पर नहीं आएगा। तो चलें आज इसका मैं बिल्कुल तरीका बताऊंगा कि आप कैसे पंख जो हैं आप काट सकते हैं और इनका कौन सा तरीक़ेकार होता है और किस लिए काटने पड़ते हैं। आज इस वीडियो में मुकम्मल तौर पे मैं बताऊंगा। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को हमेशा की तरह प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे। तो व्यूअर वीडियो आपने एंड तक देखनी है, वीडियो को आपने मिस नहीं करना है, क्योंकि आज की जो वीडियो है बहुत ही कमाल की होने वाली है। क्योंकि आज मैं पंख काटने का मुकम्मल तरीक़ेकार मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कौन कौन से तरीके से आप इसके पंख काट सकते हैं और किस लिए इनके पंख काटना ज़रूरी रहता है। तो काफ़ी दोस्त सवाल भी करते रहते हैं कि इनके क्या पंख ज़रूरी होते हैं काटने के लिए, तो मैं आज ये भी बताऊंगा कि इनके ज़रूरी होते हैं या नहीं होते हैं। सबसे पहली बात तो ये है, क्योंकि जैसे इनके पंख बराबर हो गए तो हमारा तोता किसी चीज़ से डर गया, तो ये जब एक मर्तबा ऊंचाई पे उड़ गया तो फिर ये दोबारा हमारे हाथ में नहीं आएगा। क्योंकि ये ऐसा परिंदा है, बस एक मर्तबा हमारे हाथ से चला गया तो भले हमारे हाथ का कितना भी आदी है, बिल्कुल टॉकिंग कर रहा है, सीखा हुआ है, कहीं नहीं जाता है, घर में खुली फिजा में खड़ा होता है, लेकिन जब एक मर्तबा ये डर गया और डर की वजह से ये उड़ जाता है और इसके लिए बहुत ही लाजिम होता है इसके पंख काटना। अच्छा, दूसरे नंबर पे हमारे घर में फैन लगे होते हैं, क्योंकि ये खुले खड़े होते हैं, ये जैसे भी उड़ान करते हैं उड़ते हैं, ये फैन के ऊपर जब लगते हैं, अच्छा जब ये फैन के ऊपर लग जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बिल्कुल इनको जो है इनकी डेथ हो जाती है। तो इसलिए बहुत ही ज़रूरी होता है बकाया जो है जब भी हम इसके पंख काटें ऐसे तरीके से काटें जब इनके ऊपर बिल्ली कोई चीज़ ऐसी हमला करे तो ये अपनी जान भी बचा सके। तो ये हमने ख्याल करना है, क्योंकि इसका खूबसूरती का राज भी यही पंख होते हैं। जब हम बुरे तरीके से काटेंगे, हमें पता नहीं होगा, तो हमारे तोते की खूबसूरती का राज जो है चला जाएगा। तो चले मैं आपको इसके पंख काट के दिखाता हूँ कि कैसे काटने पड़ते हैं। आ जाए मिठू, आप तो नीचे चला गया है, मैं तो आपके पंख काटने वाला था। आ जाओ, ये मेरा मिट्ठू मेरे पास आ चुका है। तो एक तो मैं थोड़ा सा अकेला भी हूँ, देखें देखो मैं कोशिश करता हूँ इसके पंख काटने की, तो ये मेरी कैंची से नहीं डर जाए बकाया तो मसला नहीं है। अच्छा ये देखें, इसके जो पंख हैं मैं आपको बता दूं, ये जितने आप कोशिश करेंगे कि इनके जो सेट वाले दो पंख हैं ये आपने बचाने होंगे, क्योंकि ये जैसे आप बचाएंगे तो हमारे तोते की खूबसूरती नहीं जाएगी। तो ब्लेड के साथ भी आप काट सकते हैं और कैंची के साथ भी आप काट सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो हैं मैं इनके कैंची के साथ काटता रहता हूँ। तो जब भी काटें आपके साथ दूसरा बंदा होना चाहिए, क्योंकि जैसे आपका पास दूसरा बंदा होगा तो वो इसको पकड़ भी लेगा और आपके तोते की खूबसूरती का राज भी नहीं जाएगा। ये देखें मैंने दो सेट पे छोड़ दिए हैं, किस लिए कि ये उड़ भी सके थोड़ा और ये बिल्ली से भी जान बचा सके और ये जो है बुरा भी नहीं लगे। तो अब मैं इसके काटूंगा इस सेट पे। मिट्ठू, ये असल में मैं थोड़ा सा अकेला हूँ ना, अकेले की वजह अकेले ये ये मैंने इस सेट पे भी काट दिए। अब मैं आपको मैं दिखाऊंगा, ये देखें अभी भी थोड़े से ज्यादा हैं। मिठू मिठू मत करें, ये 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 मैंने काट दिए बस। ये देखें, क्योंकि जब इनके पंख हम काटते हैं ना तो ये बहुत ही बुरा महसूस करते हैं। ये नीचे पड़े हुए हैं, ये देखें ये मैंने कुछ काट दिए हैं, कुछ ये नीचे गिर चुके हैं। ये देखें ये इनके पंख थे। अजय ये देखें, तो अब माशाल्लाह आपने भी कुछ इस तरीके से पंख काटने होंगे, क्योंकि ये बुरा भी नहीं लगेगा और खूबसूरती भी इनकी नहीं जाएगी और पंख भी इसके काट चुके हैं। तो इसके पंख जो हम पूरे काट देते तो हमारा तोता एक साल के लिए ज़ाया हो जाता। एक साल के लिए जो है ये बिल्कुल भी ऐसा लगता कि बहुत ही बुरा ये लगता। तो इसको देखें,
اس کے پنکھ بھی میں نے کاٹے تھے اور میں نے ویڈیو میں دکھایا تھا آپ کو کہ اس کے پنکھ بھی آپ اس طریقے سے کاٹ سکتے ہیں۔ تو ویور اس کا پنکھ کاٹنا بہت ہی آسان ہے، بس تھوڑا سا تجربے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسے آپ نے تجربے سے ان کے پنکھ کاٹ دیے تو پھر ان کی جو خوبصورتی کا راز ہے یہ نہیں جاتا ہے۔ جب آپ نے طوطے کو آپ برے طریقے سے کاٹیں گے یا غلط طریقے سے پکڑیں گے تو آپ کو یہ بائٹ بھی کر سکتا ہے۔ میں نے کاٹے ہیں نا، اس نے مجھے بائٹ نہیں کیا ہے، لیکن آپ جب بھی آپ اس کے پنکھ کاٹیں تو اس کو آپ نے یہاں سے پکڑنا ہوگا، اس جگہ سے، کیونکہ یہ آپ کو بہت ہی برے طریقے سے آپ کو بائٹ کر سکتا ہے۔ تو میرا تو یہ کافی ہاتھ کا عادی ہے، کافی بہت ہی زیادہ، یعنی کہ میرے ساتھ یہ میرا عادی ہے، تو اس لیے میں نے نہیں پکڑا ہے۔ نہیں تو کبھی بھی آپ ایسا نہیں کرنا ہے کہ ایسے اس کے پنکھ نہیں کاٹنے ہیں، کیونکہ ایسے کاٹو گے یہ آپ کو بیٹ کر سکتا ہے۔ آپ نے دوسرا بندہ ساتھ میں رکھنا ہے۔ تو ویور بالکل یہی طریقہ ہے، بالکل آپ نے طوطے کے پنکھ کاٹنے ہیں تو بالکل یہ ویڈیو فالو کر سکتے ہیں، بالکل اپنے طوطے کے پنکھ کاٹ سکتے ہیں۔ بقایا طوطے کے بارے میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو میرے سے پوچھ سکتے ہیں، میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ میں اس کو ضرور بتاؤں گا۔ تو میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو ہمیشہ کی طرح جو ہے پریس کر دیں، کیونکہ جو بھی میں نئی ویڈیو ڈالوں آپ تک نوٹیفیکیشن ہمیشہ کی طرح پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔